हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल राधे राधे एजुकेशनल हब। जैसा कि हम लोग जानते हैं, आज हम लोग सीखेंगे अंग्रेज़ी पढ़ना। लेकिन अंग्रेज़ी पढ़ने से पहले हमें वर्ड मीनिंग का ज्ञान होना आवश्यक है। तो आज हम कुछ वर्ड मीनिंग लिख दिए हैं और इसे आप लोग अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए। अगर वर्ड मीनिंग याद रहेगा तभी हम अंग्रेज़ी पढ़ पाएंगे, अंग्रेज़ी में बोल पाएंगे या इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट कर पाएंगे। तो चलिए आइए आज हम सीखते हैं अंग्रेज़ी में पढ़ना। तो ये वर्ड मीनिंग हम लिख दिए हैं ब्लैक बोर्ड पर। आप लोग इसको अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसको अच्छी तरह से रट के याद कर लीजिए, क्योंकि अंग्रेज़ी में पढ़ने के लिए या इंग्लिश में बोलने के लिए हमें वर्ड मीनिंग का ज्ञान होना ज़रूरी है। जब हम इंग्लिश में वर्ड मीनिंग याद रहेगा तभी हम इंग्लिश पढ़ पाएंगे और उसका हिंदी निकाल पाएंगे। तो आज हम सोचे कि वीडियो इस पर बना दें आप लोगों के लिए। तो ये वीडियो हम बना दिए हैं, आप लोग इसको नोट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। धन्यवाद।